तो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल जी। क्या हाल है? उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग होंगे ठीक ठाक। तो गुड मॉर्निंग जी, क्या हाल है आप लोगों का? भी भाईजान कैसी गुजरी है आप लोगों की रात? जी तो दोस्तों, आज हम लोगों ने पता है क्या करना है। पहले तो हम लोग इन्हें कर देते हैं आज़ाद। आओ जी, ये एक गई, ये भी मेरी तरफ देखते रहेंगे और बाद में निकलेंगे। ये देख लें आप, अभी इन लोगों ने ये हर चीज़ का तहस नहस चीज़ कर देनी है, ठीक है जी। तो अभी हम लोग करते हैं जी, हमारे ये जो रैबिट्स हैं ना, इन्हें भी आज़ाद कर देते हैं। आज़ाद क्या मतलब कि केजेस से बाहर निकाल देना है, घूमे फिर ये मौत करें ये भी। और इन्हें भी हम लोग निकाल देते हैं बाहर। तो दोस्तों, मैंने पता है क्या किया, मैंने ये जो हमारे केज थे ना वो सारे एक तरफ लगा दिए हैं। ये वाला केज जो था ना वो यहाँ पर पड़ा हुआ था, और ये हमारा पेटी कहते हैं, ट्रंक कहते हैं, जो भी कहते हैं, ये उस जगह पर पड़ी हुई थी। वो मैंने वहाँ से उठा दी, ठीक हो गया। ये केज हम इधर ले आए, वो उधर लगा दिया, ये छोटा इसी जगह पर है अभी। तो इसका रीज़न ये है कि जी सर्दी आ रही है, ठीक है ना। तो सर्दी आ रही है, इसको भी हम लोगों ने यहाँ से ढाँप देना है, आगे से भी इसके पर्दा लगाना है। उसके अलावा ये जगह है ये भी बंद कर देनी है, ताकि इन्हें सर्दी वगैरह फील ना हो इसमें। ये सारी जो चीज़ें हैं ना, लगती तो बहुत आसान है कि बर्ड्स हम लोगों ने रख लिए हैं, वीडियोस बना रहे हैं, अपलोड कर रहे हैं। ये देखने को भी चीज़ें अच्छी लगती हैं, ऐसे कि मतलब कि आसान लगती हैं। जब इंसान करने लग जाता है ना तो बहुत मुश्किल होती है यार। तो अभी हम लोगों ने पता है क्या करना है। एक तो ये थोड़ा बहुत खा पी ले, क्योंकि कल मैंने सफाई नहीं की थी। तो ये कुछ खा पी ले, उसके बाद देखते हैं कि क्या करना है। उसके बाद हम लोगों ने थोड़ा सा ये साफ़ मैंने कर देना है, वो भी साफ़ कर देना है। और इसमें भी कुछ बर्ड्स हम लोगों ने ला कर रखने हैं यार। ये जो हमारा सेटअप है ना, मैं इसे ना करना चाहता हूँ अपग्रेड। इसके अंदर बहुत सी दूसरी चीज़ें लाना चाहता हूँ, रखना चाहता हूँ, लेकिन अभी ना हमारे पास जगह, उसकी मैनेजमेंट ठीक से नहीं हो पा रही मुझसे। वो वहाँ पर भी थे 2 सुराख थे हमारे रोशनदान, मैंने गर्मियों के लिए रखे थे कि हवा की क्रॉसिंग हो, लेकिन अब मैंने वो भी बंद कर दिए हैं। उसकी वजह यही है कि सर्दी आ रही है। उसके अलावा बाकी जो यहाँ पर ये जो रोशनियाँ आ रही हैं ना सामने, ये दरारें वगैरह बनी हुई हैं, इस साइड वाली तो मैंने बंद कर दी थी। इस साइड की तरफ जब आया था तब हमारे पास से सीमेंट वगैरह ख़त्म हो गया था। तो बहरहाल ये जो है बाद में मैं कर दूंगा, अभी इतनी ज़्यादा मतलब कि मौसम में चेंजिंग नहीं आई। ये देखें आप, ऐसे मैंने ईंट वगैरह रख दी है, ताकि पहले जब मैं खरगोशों को पकड़ता था ना तो बहुत मुश्किल होती थी, अब मुश्किल नहीं होगी। तो एक चीज़ दोस्तों, और हमारी वो जो मेल बैठी हुई ना, फीमेल, उसके अंदर भाई लोग उसने अंडे दे दिए हैं। ये जो है ना हमारी ये वाली, इसने अंडे दिए हुए हैं इसके अंदर, अपनी इस मटकी के अंदर। तो हमारी ये कॉकटेल हमें बुला रहे हैं, कह रहे हैं कि हमारे लिए दाना वगैरह लेकर आएँ, हम लोग खाएं जी, बाद में अपना आप काम कीजिएगा। तो सबसे पहले भाईजान हम लोगों ने क्या करना है, तो सबसे पहले दोस्तों पता है मैंने क्या करना है। सबसे पहले मैंने इन लोगों का पानी चेंज करना है, इसका भी चेंज करना है, बर्तनों को साफ़ करना है, ये करना है, वो करना है। मतलब कि इनका जो सारा पानी है जो ना, जिन केजेस का भी है, वो सारा मैंने साफ़ करना है। उसके बाद इन्हें डालते हैं दाना। ये सारा साफ़ करने के बाद इन्हें डालते हैं जी दाना। दाना डालने के बाद मैं मिलता हूँ जी आपको।